हेलो एंड वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। आई एम एट सिंगापुर चंगी एयरपोर्ट और आज हम रिव्यू करेंगे सिंगापुर एयरलाइन SQ406 एयरबस A380 का, जो है सिंगापुर से दिल्ली। और कैसी सर्विसेज हैं, क्या है, एक रिव्यू करते हैं एयरबस A380। जिन्होंने एक्सपीरियंस करना है, दिस इज द बेस्ट वे टू एक्सपीरियंसेस बिकॉज 4.5-5 घंटे की कोई शॉर्ट हॉल फ्लाइट है। इसके लिए आपको लंबी फ्लाइट लेके यूरोप, लंदन या UK या US नहीं जाना, एक्सपीरियंस कर सकते हो। और अप्रॉक्सीमेटली 23,000 की टू एंड फ्रो टिकट है, दिल्ली सिंगापुर दिल्ली, इफ यू वांट टू एक्सपीरियंस एयरबस A380। सो एज यू कैन सी मेरे पीछे द माइटी बीस्ट एयरबस सिंगापुर एयरलाइंस SQ406 सिंगापुर टू दिल्ली। And look at the leg room. Oh my god, it's better than the business class. इतना लेग रूम है कि मैं आराम से लेट सकता हूँ। 5 फुट 11 इंच के आदमी के पूरी लेग्स खुल रही हैं। Emergency exit and this is the menu. It's very good to have a menu in economy class. Generally होता नहीं है फ्लाइट्स में। So let's see. वेलकम अबॉर्ड। बेसिक चीज़ें लिखी हुई हैं। लेट्स स्टार्ट विद द बेवरेजेस। ओके, दीज आर हार्ड ड्रिंक्स। सब्सक्राइब द चैनल गाइस, जस्ट सब्सक्राइब द चैनल ट्रैवल भाई हितेश। एंड दिस इज द डिनर। नॉर्मल है। ओके, आई विल गो फॉर द पास्ता वन। To start with it, my favorite part, a hot drink, a Jack Daniel 30 ml with water and ice. Cheers. This is the amenities kit. एक छोटा सा पाउच मिला था, सोचा आपको दिखा दूं। इसमें कुछ नहीं है। a pair of socks that you can wear in the flight, शूज उतार के कहीं भी घूमना है। बेसिक कॉटन सॉक्स एंड एक इसमें टूथब्रश एंड टूथपेस्ट है। दैट्स इट। एक ईयर प्लग्स भी हैं। एंड टू स्टार्ट विद द फूड, पास्ता है। पास्ता लुकिंग गुड।